अल्हम्दुलिल्लाह कल मक्कतुल मुकर्रमा में ज़बरदस्त बारिश हुई। तूफ़ानी बारिश में सड़कें ज़ेरियाब हो गई और गाड़ियां पानी के अंदर डूब गई, और ये आप तस्वीरों में वीडियोस में देख सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह काबे शरीफ के ऊपर भी पानी पड़ा और लोग जो तवाफ़ कर रहे थे लोगों ने भी मज़ा उठाया, क्योंकि अल्लाह की रहमत है। लोग दुआएं करें और वो पानी को पिए, और वो ऐसी जगह रहमत का बारिश हुई कि पूरा काबेतुल्लाह, पूरा मक्का शरीफ जो है पानी के अंदर, पानी की अल्लाह की रहमत में अल्हम्दुलिल्लाह डूब गया। तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरह हुआ है, और ये बारिश की वजह से खलल हुआ है। यकीनन बारिश जब होती है यहाँ पे तो गाड़ी नहीं चला सकते, गाड़ी चलाना एक रिस्की हो जाता है, लेकिन गाड़ी वही चला सकते हैं जो गाड़ी चलने के लायक होती है। बहुत सारे गाड़ियाँ देखा गया है कि भाई नहीं चलती है, और ऐसे उसमें जो है गाड़ी को पार करके बाजू आ जाना पड़ता है, वरना गाड़ी पानी में बह जाती है, और गाड़ी का कंट्रोल सिवाय अल्लाह के कोई भी नहीं कर सकता है। तो ऐसी हालत के भी वीडियोस है, आप देख सकते हैं कि किस तरह हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, ये अल्लाह की रहमत है, रमज़ान का महीना है। आप लोगों का क्या ख्याल है? ये वीडियो देखिए, आप लोग भी दुआ कीजिए और इसका मज़ा लीजिए।